हाय फ्रेंड, ये दोस्तों स्प्लेंडर प्लस बाइक है दोस्तों। इसमें दोस्तों गाड़ी को दोस्तों स्टार्ट जब करते हैं ना फ्रेंड, एक अजब सा साउंड आता है इंजन से। साउंड फ्रेंड आप लोग दोस्तों सुन सकते हैं। इस प्रॉब्लम को दोस्तों कैसे सॉल्व करें, ठीक है। उसके लिए फ्रेंड ये जो नट है ना फ्रेंड, टाइम इंजन का, इसको दोस्तों थोड़ा सा लूज कर लीजिए, ठीक है। लूज करने के बाद अभी दोस्तों आपको स्टार्ट करके दिखाएंगे। ठीक है, अभी ठीक ठीक साउंड दोस्तों बंद हो गया। ऐसे दोस्तों वीडियो देखने के लिए दोस्तों पेज को दोस्तों फॉलो कर लीजिए। अगर यूट्यूब से देख रहे हैं फ्रेंड तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पे दोस्तों एंड करते हैं।